बांसुरी की तान मेरी सांसों से चलती है। मुझे जब कभी भी खांसी या किसी एलर्जी से परेशानी होती है तो मैं लेता हूँ डिशावरी का SR3 सिरप। ये पूरी तरह नेचुरल है, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। लीजिए SR3, रहिए खांसी फ्री। लीजिए SR3, रहिए खांसी फ्री।